एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी टर्मरिक टी की रेसिपी जो बहुत ही बेनिफिशियल है। इसके 3 फ़ायदे हैं। एक तो ये इम्यूनिटी बढ़ाता है, दूसरा इससे खांसी कम होगी और तीसरा ये वेट लॉस करने में मदद करेगा। तो चलिए जल्दी से बनाते हैं टर्मरिक टी। सबसे पहले एक बर्तन में 1 कप पानी बॉईल करेंगे। ये 200 ml तक पानी होगा। इसमें मैंने डाला है 1 चम्मच अदरक कूटा हुआ। इसके अंदर हम ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इसे मिक्स करेंगे और 2 से 3 मिनट तक इसे बॉईल होने देंगे। टर्मरिक में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है और इसमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ भी होती है जो हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है। जैसे कि आप देख रहे हो कि टी बॉईल हो चुकी है, तो अब हम इसका फ्लेम ऑफ कर लेते हैं। इसे हम छन्नी से छान लेंगे और इसके अंदर अब हम ऐड करेंगे 1 चम्मच हनी। टर्मरिक टी बनकर रेडी हो चुकी है। आप इसे सर्व कीजिए गर्मा गर्म। अगर आप बच्चों को दे रहे हो तो इसकी क्वांटिटी आप कम कर लीजिए। उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर करना। अगर ये वीडियो आपके लिए ज़रा सा भी हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ इसे आप अपने व्हाट्सएप में शेयर कीजिए। नीचे जो शेयर का बटन है उसे क्लिक करोगे तो व्हाट्सएप का ऑप्शन आएगा। आप उसमें उसे स्टेटस में शेयर कीजिए या अपने ग्रुप में शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे क्लिक करके बाजू का नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिए।